गूगल पर टाइप करें स्पीड टाइप टेस्ट ऑनलाइन। उसके बाद आपको जो डायलॉग बॉक्स ओपन होगा वो सामने इस तरीके से नज़र आएगा। 4 लाइन में है, 1 मिनट का समय मिलेगा आपको। 1 मिनट के अंदर में अधिक से अधिक आप कितने वर्ड टाइप करते हैं। अगर गलत करते हैं तो आपको रेड लाइन जो दिख रहा है वर्ड का वो गलत है कि हमने गलत टाइप किया है। अगर सही टाइप किए हैं तो ग्रीन लाइन है। 1 मिनट के समय में अधिक से अधिक WPM स्पीड यानी कितने वर्ड आपने टाइप किए हैं 1 मिनट में, वो फाइनली आपको वीडियो के अंत में नज़र आएगा। वीडियो को पूरा देखें, स्किप ना करें, आपको समझ में आएगा कि 1 मिनट की रफ्तार मेरी क्या है। अगर आप किसी